ये देखो साहिल चला रहा है मशीन यहाँ पे, और ये खाल है गांव के पास, इसको ऊंडा कर रहे हैं ताकि पानी इधर गांव में ना आ सके। इस खाल का पानी काफ़ी ज़्यादा आता है, गांव के घरों के पास पहुंच जाता है, तो ये गहरा हो जाएगा और इधर पाल बन जाएगी तो पानी अंदर नहीं जा पाएगा। तो इसलिए अभी मशीन को साहिल ऑपरेट कर रहा है। और ये एक हमारा ऑपरेटर जिसका मैं काफ़ी बार नाम लेता हूँ, जगदीश, तो ये भी खड़ा हुआ है। तो अभी ये खड़ा होकर देख रहा है, यूनी के बच्चे को मशीन दे रखी, इनने बच्चे से मशीन चलवा रहा है ये। और ये देखो सब देख रहे हैं यहाँ पे सभी लोग। तो अभी हम इस वक्त क्या नाम इसका, हिंगोरिया के अंदर हैं। खाल के अंदर पानी ज़्यादा आता है, उस कारण से इसकी खुदाई चल रही है। ये पूरा गहरा हो रहा है, वहाँ आगे पुल है। और देखो मशीन काफ़ी बढ़िया चला रहा है, अभी साहिल चला रहा है। हाँ एक नंबर हो जाएगा था, मास्टर नहीं काटेगा वहीं नहीं। तो खाई तो देंगे। देखो अभी बारिश का टाइम भी है, कल बहुत ज़ोरदार पानी गिरा था, बाकी उसके बाद में अपनों ने इसको मशीन को खाल के अंदर उतार दिए। ये एक नाला टाइप है जिसमें बरसात के टाइम पे काफ़ी ज़्यादा पानी आता है, और लग रहा है कि तू जा यार जगदीश, चला यार। वहाँ का कह रहा वो तो ऐसे चेक रहा जैसे हेलीकॉप्टर उड़ा रहा हो। जा जा आगे बढ़ा थोड़ी जगदीश। हेडपम्प पे डाल देना, वो हटा लेंगे अपन तो डबल। एक काम कर, वो दोनों भर दे जगदीश, कचरे के डब्बे। तो ऊपर ऊपी करनी निकाल लगा डबल। जगदीश चला दे यार भाई थोड़ी सी यार, वो रंप खोदने लग गया डबल उधर। तो रंप खोदवा दूं फिर बनने क्या रे जगदीश।
जेसीबी काम करायला पाहिजे का आम्हाला 2 घंटा लाईन खाइए 2 घंटा और 4 घंटा पाल बना रहे गई दिया और घंटा थोड़ी देर में 2 घंटा काम जितने मैंने किया क्या बड़ी यानी दिनेश से देखी नाको करके देखी नाको कर वो अंते ऊपर को देखो ना था नाम बोले मारे ऊपर ये लगे तो यहाँ पे खेली मैंने ना लाऊंगा तो बड़ा लगना करने वाला नहीं खाना करना है ये खड़ी नहीं क्या एंडा करूँ